नमस्कार दोस्तों, आप सभी को रेखा ब्लॉग्स में स्वागत है। आज हम जल नीति कर रहे हैं। जल नीति करने से पहले पानी को थोड़ा गुनगुना किए, उसमें नमक डालें। जल नीति के बेनिफिट्स ब्रोंकाइटिस से पीड़ित लोगों परेशानी दूर होती है, इसलिए जल नीति मेमोरी बूस्टर भी कह सकते हैं। दिमाग के लिए जल नीति का प्रभाव हमारे नर्वस सिस्टम और दिमाग पर पड़ता है। इसे करने से तनाव दूर रहता है। एक बार से हो गया, आप हमारे दिमाग को बंद साफ करेंगे। ऐसा माना जाता है कि इसे रोज करने से क्रोध और चिड़ापन दूर होता है। योग करने वाले लोग जल नीति करते हैं क्योंकि इसे करने से उनके ध्यान की गुणवत्ता सुधरती है। अस्थमा पेशेंट को मिलता है फायदा। जल नीति अस्थमा के मरीजों के लिए लाभकारी होता है। दरअसल नीति क्रिया से सांस संबंधी परेशानियां, ब्रीदिंग प्रॉब्लम को दूर करने में सहायक, जिससे अस्थमा की परेशानी धीरे धीरे कम हो जाती है। योगा एक्सपर्ट से सलाह लेकर जल नीति करें और अपनी अस्थमा सांस संबंधी परेशानी को दूर किया जा सकता है। इन्फेक्शन का चलता खतरा। योगा एक्सपर्ट के अनुसार जल नीति करने से इन्फेक्शन का खतरा ना के बराबर होता है। वैसे लोग जिन्हें आँख, कान, नाक के इन्फेक्शन की समस्या रहती है, उनके लिए यह बेहद लाभकारी है। आँखों के लिए इस क्रिया को रोज करने से आँखों की नालिका साफ होती है